He's one of the biggest social media influencers, so to say, a YouTuber. Elvish Yadav was arrested by the Noida police yesterday, but there are more details coming in on this big story. After the arrest, remember, which has been in a snake venom issue about using snakes, the manner in which the videos that had gone viral, we are told, according to our sources, Elvish Yadav has admitted that he used to order snakes and snake venom for parties that were organized. During interrogation, Elvish Yadav appears to have confessed that he had met all the arrested accused and in different parties. These were rave parties. There were acquaintances in contact with them. So Noida police has imposed NDPS Act, Wildlife Act also, and drug-related conspiracy charges and buying and selling. Just remember, in cases like NDPS, the bail is very difficult to come. Arvind Oja gets us that big story. अरविंद, हमें बताइए, क्योंकि स्नेक वेनम, हमारे व्यूअर्स को शायद याद ना हो जो वीडियो वायरल हुआ था कि सांप स्नेक को हाथ में लेकर हंस रहे हैं, स्नेक वेनम को पार्टी में यूज करते हैं. मेनी पीपल विल थिंक अरविंद दिस इज अनकॉमन. टेल अस क्लियरली दैट दिस इज नॉट बाय लॉ, दिस इज इलीगल. जिस तरह से आप स्नेक वेनम को यूज करते हैं पार्टीज में, ये अलाउड नहीं होता है और इसको अब NDPS एक्ट के तहत अरेस्ट किया गया है. हमें डिटेल्स दीजिए इसमें. नहीं देखिए, भले लोग कहते हैं अनकॉमन है, लेकिन ये इलीगल है और ये इलीगल है इसी वजह से जो एल्विश यादव है उसकी मुश्किलें बढ़ी. उस पर 29 NDPS एक्ट लगाया गया है जिसमें बेल बहुत आसानी से मिलती नहीं है. और 29 NDPS एक्ट का मतलब यही है कि ड्रग रिलेटेड किसी केस में कॉन्स्पिरेसी रचना, और इस वजह से एल्विश यादव को अरेस्ट किया गया है. कल कोर्ट में प्रोड्यूस किया गया, 14 दिन की जुडिशियल कस्टडी में भेजा गया है. हमारे सोर्सेज ने बताया है कि जब एल्विश यादव से पूछताछ की गई तो उसने ये एक्सेप्ट किया कि वो अपनी रेव पार्टी में जो सांप है और सांप का जहर वो मंगवाता था, और जो अक्यूज नोएडा पुलिस ने अरेस्ट किए थे 5, उनसे भी वो लगातार कॉन्टेक्ट में था. तो वाइल्ड लाइफ एक्ट तो लगा ही लगा है, NDPS एक्ट भी लगा है, और वो NDPS एक्ट इसलिए लगा है क्योंकि जो रिकवरी हुई थी स्नेक के विनम की, जो सांप के जहर की, उसको जब लैब में टेस्ट के लिए भेजा गया था तो उसकी जो रिपोर्ट आई थी उसमें ये कंफर्म हुआ था कि जो रिकवर हुआ था जो सांप का जहर वो कोबरा का था, जिसके बाद NDPS एक्ट भी इम्पोज किया गया है एल्विश यादव के ऊपर. उसको अरेस्ट किया गया, कोर्ट में प्रोड्यूस किया गया है. बहुत मुमकिन है कि अब जो नोएडा पुलिस है वो एल्विश यादव को रिमांड पर ले तो भी मुश्किलें बढ़ेंगी, और जो 29 NDPS एक्ट लगाया गया है वो भी, उसमें भी बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है. इसके अलावा वाइल्ड लाइफ एक्ट भी उसके ऊपर लगाया गया, उसमें भी बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है. तो फिलहाल एल्विश यादव जो एक फेमस यूट्यूबर है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, उसकी लिए बढ़ गई है. पूजा, Arvind Oja will be tracking the latest on that. Remember, social media influencers, YouTubers have a lot of influence specifically on the younger generation, on the young men and women of this country. And perhaps it was significant that the police, the Noida police, also set a precedent and example that such rave parties are not normal. Just to give you a background, how did Elvish Yadav fall into this controversy? You're looking at some of the visuals of his arrest yesterday evening. Noida police arrested what many call him as the YouTube sensation. He was also, remember, Big Boss OTT winner. Elvish Yadav was arrested in a snake venom case. He has been now sentenced to 14 days judicial custody. He's been accused of providing snake venom at a rave party in Noida, in NCR. Forensic reports have confirmed that there were, as samples collected from the party, snake venom present in that. In November last year, Noida police had raided the party that was allegedly organized by Elvish Yadav, and about 20 milliliter of snake venom was procured. He's now been booked under NDPS Wildlife Protection Act that you cannot be using snakes for parties and enjoyment like this. Elvish Yadav se Noida ke sector 20 police station mein kai baar poochtaach hui thi jisme Elvish Yadav तमाम आरोपों से लगातार इनकार करता रहा था. इसी दौरान नोएडा पुलिस ने जयपुर के लैब में जो बरामद सांप का जहर था वो टेस्टिंग के लिए भेजा. लैब की टेस्ट रिपोर्ट नोएडा पुलिस के हाथ लगी जिसमें इस बात की पुष्टि हुई कि जो बरामद सांप का जहर था वो दरअसल कोबरा का जहर था, जिसके बाद नोएडा पुलिस हरकत में आई. एल्विश यादव को एक बार फिर नोटिस भेजकर पूछताछ के लिए बुलाया गया. पूछताछ में एल्विश यादव
सहयोग नहीं कर रहा था और उसी दौरान नोएडा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एल्विश यादव को गिरफ्तार कर लिया गया। नोएडा पुलिस का कहना है कि उनके पास ऐसे अहम सबूत है जिससे इस बात की पुष्टि होती है कि एल्विश यादव की पार्टियों में सांपों के जहर का इस्तेमाल किया जाता था। एल्विश यादव को कब गिरफ्तार किया गया, क्या आरोप है? देखिए, ये अभियोग पंजीकृत था, पंजीकृत अभियोग के क्रम में हमारे द्वारा 160 सीआरपीसी के नोटिस के आधार पर बुलाया गया था। विवेचना के दौरान आरोप प्रमाणित पाए जाने पर हमारे द्वारा माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। सर, आगे की क्या प्रक्रिया होगी, किस तरह से एक्शन होगा? अब ये विवेचना के विषय, विवेचनात्मक कार्य के दौरान जो भी साक्ष्य होंगे उसको संकलित किया जाएगा। कितने घंटे एल्विश यादव से पूछताछ हुई लगभग सर? ये आगमन के पश्चात इनके द्वारा जो भी बताया गया था समय के हिसाब से फिर माननीय न्यायालय में प्रस्तुत किया।